क्या आप जानते हैं भगवान गणेश का पहला मोदक क्यों बनाया गया था? बचपन में गणेश जी बाकी बच्चों के साथ खेलना चाहते थे, लेकिन उनका अलग रूप देखकर कोई उनके साथ खेलता नहीं था। वो चुपचाप दूर खड़े रहते और बस दूसरों को खेलते हुए देखते रहते। ये देखकर माता पार्वती का दिल टूट गया। उन्होंने सोचा, मेरा बच्चा कभी अकेला महसूस नहीं करेगा। तभी उन्होंने बनाया पहला मोदक और प्यार से कहा, तुम सबसे खास हो। कहते हैं उस दिन गणेश जी की आंखों में आंसू थे, लेकिन वो आंसू खुशी के थे। कमेंट्स में लिखे जय गणेश।